हेलो फ्रेंड्स, आज हम देखने वाले हैं अजवाइन वाली गुट्टी जो बच्चों को सर्दी ज़ुकाम में काफ़ी कारगर होती है और काफ़ी हेल्पफुल होती है। इसलिए इसके लिए हमने जो मेडिसिन हर्ब लिए है वो सौंठ, इसको पिंपड़ी कहते हैं, वेखंड और काकड़शिंगी और पिंच ऑफ ओवा, जिसको हम हिंदी में अजवाइन कहते हैं। तो हमको उसके लिए क्या लगेगा, ऐसा पाटा लगेगा जिसे हमने बॉयल वाटर से साफ़ करके लिया है, एक कटोरी और उबला हुआ पानी। तो हम देखते हैं किस तरीके से हमें ये बनाना है। और हमें इतना शहद भी लेना है। ये मेडिसिन हर्ब 3 मंथ प्लस बेबी से लेकर तो आप 5 साल के बेबी तक भी दे सकते हो। अब हमको देखना है अजवाइन कैसे पीसनी है। अब कुछ लोग बोलेंगे अजवाइन कैसे पीसी जा सकती है, तो आप इस तरीके से पीस लीजिए। मैं इस वीडियो में दिखा रही हूँ आपको। फिंगर उसके ऊपर रखना है, थोड़ा सा रब करना है और जो पार्ट्स है उसके थोड़ा साइड कर लेना है। उसमें से जो जूस निकलेगा, थोड़ा सा दवा निकलेगी, वो हमें काफ़ी हेल्पफुल रहेगा बेबी को सर्दी से रिलीफ करने में। और ये मैंने खुद एक्सपीरियंस किया है। मेरी 6 मंथ ओल्ड बेबी है जो 3 महीने की थी, तब से मैं उसे ये रेमेडी देती हूँ। डॉक्टर की दवाइयाँ भी चालू रहती, बस उससे उतना जल्दी आराम नहीं मिलता जितना कि होम रेमेडी से मिलता है। और ये हमारा पारंपरिक जो नुस्खा कहते हैं भारत का, तो ये वो चीज़ है जिससे हमें काफ़ी जल्दी रिलीफ मिलता है। याद रखना, हमको इसका जो पिसा हुआ पानी है वही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है और इसे थोड़ा सा निचोड़ कर हमें साइड करना है। अगर आपका बेबी बड़ा है, उसे दांत भी आ चुके हैं, तो आपको ये रहने देने में कोई दिक्कत नहीं है। मगर अगर आपका बेबी छोटा है, उसे दांत नहीं आए हैं, तो आपको ये साइड कर लेना है। अब हम सौंठ पीस कर लेंगे। आप क्वांटिटी देख लेना, ज़्यादा मात्रा भी नहीं लेना है हमको, बस इतना सा ही लेना है। काकड़शिंगी, ये थोड़ा हार्ड होता है, जल्दी पीसे नहीं जाता है, इसलिए हमको थोड़ा ज़्यादा देर इसे पीसना होगा। थोड़ी सी दवाई रिलीज़ हो जाए, बस। और ये पिंपड़ी, सौंठ सर्दी में गर्मी देती है और बच्चों को जल्दी रिलीफ होता है। हम भी सौंठ वाली चाय पीते हैं। और काकड़शिंगी और पिंपड़ी से बच्चे का जो पोर्स ब्लॉक हो जाते हैं, नाक ब्लॉक हो जाता है, नोज़, वो नहीं होता है। और वेखंड से एलर्जी नहीं होती है, सर्दी नहीं बढ़ती है और ठंडी में भी गर्मी देता है। आप इसमें जेस्टमद भी यूज़ कर सकते हो, अगर करना चाहो तो वो ऑप्शनल है। जेस्टमद जो मैंने आपको पहले वीडियो में दिखाया था, फिर से एक बार दिखा देती हूँ। इसे जेस्टमद कहते हैं, ये ऑप्शनल है, आप लेना चाहो तो ले सकते हैं। गले की खराश या फिर सॉफ्टनेस देता है गले को, इन शॉर्ट अगर हम कहें तो। आप देख सकते हैं मेडिसिन की क्वांटिटी कितनी हो गई है। इसे शहद में मिला लेना है हमको। बस ये मेडिसिन दिन में 2-3 बार आपको बेबी को इतनी सी देनी है। अगर आपका बेबी 1 ईयर ओल्ड है तो आप ये पूरा उसे दे सकते हो एक साथ। अगर 6 मंथ ओल्ड है तो उसे थोड़ा देना चाहिए। याद रखें, ये
आधे घंटे से ज़्यादा रखना नहीं है हमें, आधे घंटे के अंदर ही बेबी को दे देना है।